जब बारिश हो रही हो तो गोवंश को शेड से बाहर भी नहीं निकाल सकते, और शेड में भी टुकड़ा डालने की जरूरत होती है, क्योंकि उपलब्ध गोवंश है। अगर शेड में टुकड़ा उतना ना हो तो फिर वो क्या खाएंगे। इस निमित्त आज बारिश बहुत तेज हो रही थी, तो सभी गोसेवकों के साथ मिलकर टुकड़े की खेल में भूसा डलवाने का काम करता हूँ। वहीं गोवंश सभी गोसेवक टुकड़ा डालने परेशान भी बहुत करते हैं, परेशानी का सामना करना पड़ता है। आप तो ध्यान नहीं, बारिश हो रही है, शेड में भी है, चारों तरफ से पानी आता है, इसके कारण शेड में पानी हो चुका है। इधर भी जो गोवंश बने वो भी बंधे, वो भी पानी के कारण बहुत बुरी स्थिति में है। लेकिन ठीक है, सभी का पालन पोषण अच्छे से हो रहा है। बारिश से कुछ समय की 1-2 घंटा में बारिश हो जाएगी, इसके बाद उनके लिए व्यवस्था अच्छी रहेगी ना। सभी मित्रगण इस पोस्ट को लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें, ताकि यह वीडियो ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक पहुँचे और कहीं ना कहीं आप भी गौ सेवा में अपना योगदान दें। जय श्री राम, जय गौ माता।